हाँ तो दोस्तों यार, इस आदमी को मिस्टर बीस्ट द्वारा एक चैलेंज मिला था जिसमें इस आदमी को एक सुपर कार को बचाना था। तो दोस्तों चलिए देखते हैं आखिर ये आदमी इस कार को किस तरह से बचाता है। और दोस्तों यहाँ पर मिस्टर बीस्ट ने 3 आर्मी टैंक लाकर खड़े कर दिए और उनके अंदर 20 गोले लोड कर दिए। दोस्तों इसके बाद ये लोग एक एक करके इन गोलों को गाड़ी की तरफ फायर करने लगते हैं। दोस्तों जैसे जैसे ये गोले दागते जाते हैं वैसे वैसे ये सेफ्टी लेयर खत्म होती जा रही थी। और ये सब देखकर जिस आदमी को यह चैलेंज मिला था उस आदमी की भाई फट रही थी। और 20 गोले दागने के बाद दोस्तों लास्ट एक गोला बचता जो की इस आदमी को फायर करने के लिए दिया जाता। और दोस्तों ये आदमी फायर करके जल्दी जल्दी उस सुपर कार की तरफ दौड़ता है जहाँ पर वह कार खड़ी थी। और दोस्तों वह अपनी सुपर कार को सेफ देखकर बहुत खुश होता है और वह इस चैलेंज को जीत जाता है।